हेलो गाइस, आज हमारे पास आ रखे हैं दो हेयर ड्रायर। एक नोवा कंपनी का है, एक लोकल है। इनमें अंदर स्पार्क कर रहा है और क्या नाम है, इनकी दोनों की लीड चेंज करनी है और इनकी मोटर नहीं चल रही। तो आओ गाइस, इसको रिपेयरिंग करते हैं। चलो, ये जो नोवा कंपनी का है गाइस, ये देखो, ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। ना इसका ड्रायर चल रहा है ना कुछ चल रहा है। इसको खोलेंगे, इसके बाद देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। और ये अपना लोकल वाला तो वैसे ही फूका पड़ा है, इसमें स्मेल आ रही जलने की। तो इन दोनों तो हमने रिपेयर कर दिया इन दोनों को, तो ये दोनों चालू हैं। ठीक है, दोनों का लीड चेंज हो चुका है। ओके, डन।